अस्सलाम वालेकुम रात का खाना खाने के बाद अगर कुछ रोटियां बच जाती हैं तो सुबह हम उनको जाया कर देते हैं क्योंकि अक्सर कहा जाता है कि 12 घंटे से ज्यादा देर तक का पका हुआ खाना सेहत के लिए नुकसानदा हो सकता है इससे लूज मोशन तजाबियत बदहजमी और फूड प्वाजन जैसी प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन दोस्तों आप ये बात सुनकर हैरान होंगे कि बासी रोटी खाने से किसी नुकसान होने की बजाय आपको इससे बहुत सारे फायदे होंगे यानी कि जो रोटी रात को बच जाती है तो वो बची हुई रोटी अगर आप सुबह नाश्ते में खाते हैं तो इस बासी रोटी के आपको ना जाने कितने फायदे मिलते हैं आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आप भी रात की बची हुई रोटी को सुबह खाते हैं यानी कि अगर आप सुबह बासी रोटी खाते हैं तो इससे आपको क्या क्या फायदे होंगे तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को लाइक और साथ के साथ शेयर ज़रूर किया करें सबसे पहला फायदा जो बासी रोटी खाने का होगा वो होगा डायबिटीज के मरीजों को क्योंकि अगर आप सुबह बासी रोटी खाते हैं तो इससे आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है इसके लिए आपने करना क्या है कि एक गिलास दूध के साथ एक बासी रोटी रोज़ सुबह खाली पेट खानी है अगर आप ऐसा हर रोज करते हैं तो इससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और आप अपनी डायबिटीज की प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सकते हैं अगर आप शुगर की बीमारी से बचना चाहते हैं तो बासी रोटी ज़रूर खाएं क्योंकि रात की बची हुई बासी रोटी इस मर्ज़ को ख़त्म करने के लिए काफ़ी है सुबह का नाश्ता दूध और बासी रोटी के साथ करें फिर आप देखेंगे आपकी शुगर कंट्रोल में रहती है या नहीं क्योंकि बासी रोटी में गंदम के तमाम तर ख्वाहिश मौजूद होते हैं मसलन इसमें रेशा होता है और बहुत कम मक़दार में नमक और मिठास भी होता है ये हाजमे में भी मदद देती है वज़न को कम रखने और खून में शक्कर की मकदार को कंट्रोल रखने में मददगार है सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बासी रोटी खाने से ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है अगर आप ठंडे और फीके दूध के एक गिलास के साथ रात की बची हुई बासी रोटी खा लेते हैं तो इससे आपका ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहेगा अगर आपको पेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है या जो लोग मैदा की तस्वीर से परेशान रहते हैं और कब्ज़ की बीमारी में मुबला रहते हैं उनके लिए बासी रोटी और दूध का इस्तेमाल बहुत ही मुफीद है और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए तो ये मुफीद तर है इसलिए हाई डीपी के मरीजों को चाहिए कि बासी रोटी को तोड़कर 10 मिनट के लिए ठंडे दूध में इसे भगव रख दें और फिर इसे सुबह के नाश्ता में खा लिया करें फिर आप देखेंगे कि बासी रोटी और दूध किस तरह से आपके दिमाग और जिसम को ठंडा रखते हैं और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखते हैं पेट में तजाबियत और मैदा की जलन को खत्म करते हैं और आपके बदन को किस कदर गजाइत मुहैया करते हैं जो लोग सुबह उठकर एक्सरसाइज करते हैं या जिम जाते हैं उनको भी बासी रोटी बहुत फायदा दे सकती है बहुत से ऐसे जिम हैं जहां एक्सरसाइज के साथ बासी रोटी खाने को कहा जाता है क्योंकि बासी रोटी खाने से हमारा जिसम मजबूत रहता है और जिसम को ज्यादा एनर्जी मिलती है बासी रोटी बॉडी टेम्परेचर को भी कंट्रोल में रखती है अगर आप गर्मियों के मौसम में बासी रोटी दूध या दही के साथ खाते हैं तो इससे आप गर्मी जैसे कि गर्म लू से भी बच सकते हैं और अपना बॉडी टेम्परेचर भी कंट्रोल में रख सकते हैं बासी रोटी खाना दुबले पतले लोगों के लिए भी बहुत ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि बासी रोटी के अंदर मौजूद फाइबर और प्रोटीन आपके जिस्म को बहुत ही मजबूत और ताकतवर बनाता है इसलिए दुबले पतले लोग सुबह खाली पेट बासी रोटी जरूर खाया करें दोस्तों बासी रोटी खाने के इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा फायदे हैं बस आप आज से ही बासी रोटी ज़ाया करने की बजाय रोज इसे सुबह खाली पेट खाना स्टार्ट कर दें तो दोस्तों ये थे बासी रोटी खाने के फायदे लेकिन बासी रोटी खाते वक्त आपको एक बात का जरूर ख्याल करना होगा कि आप रात की बची हुई रोटी को सुबह नाश्ता के वक्त और सुबह की बची हुई रोटी को उसी दिन रात के वक्त खाएं लेकिन अगर इससे ज्यादा देर यानी कि दो दिन या तीन दिन से पहले की पकी हुई रोटी है तो इसे आप बिल्कुल भी ना खाएं तो आज की वीडियो में बस इतना ही उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी इस वीडियो को अपने दोस्तों और दिगर अहबाब को फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जरूर शेयर करें